हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ कि आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। तो आप जो स्क्रीन पर फ़ोटो देख रहे हैं, इन मैडम जी के बारे में अगर आपको पूरी जानकारी चाहिए तो आप हमारे साथ वीडियो में अंत तक बने रहें। मैं प्रीति अग्रवाल आपके लिए फिर से एक अच्छा रिश्ता लेकर आ गई हूँ। तो अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारे आने वाले की वीडियोस आपको मिलती रहे। तो आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं। मैडम जी मुस्लिम परिवार से हैं। मैडम जी का नाम है आबिया खान। मैडम जी की जो उम्र है वो है 35 वर्ष की। मैडम जी की हाइट है 5 फीट 3 इंच की। मैडम जी का रंग फेयर है। वो बड़े ही शांत स्वभाव की हैं। उनकी बातचीत भी बहुत अच्छी है। मैडम जी दोस्तों डिवोर्सी हैं। मैडम जी के कोई बाल बच्चे भी नहीं हैं। मैडम जी अभी रेलवे में कार्यरत है, जिसमें से इनकी मंथली इनकम 1,20,000 रुपये हो जाती है। मैडम जी को दोस्तों किसी चीज़ की कमी नहीं है। उनका अपना मकान है जिसमें से रेंट वगैरह भी आ जाता है। मैडम जी के परिवार में उनकी अम्मी और उनकी छोटी बहन ही रहती हैं। दोस्तों मैडम जी को बस अब एक अच्छे रिश्ते की तलाश है जो उनका ज़िंदगी भर साथ दे सके और उनके साथ रह सके। मैडम जी का कहना है उनको कोई जाति बंधन नहीं है, उनको साधारण परिवार से रिश्ता चल जाएगा। मैडम जी को तलाकशुदा, विडो, बच्चे वाले भी मान्य हैं। दोस्तों मैडम जी का घर जमाई का भी रिश्ता चल जाएगा। तो अगर आपको मैडम जी से संपर्क करना है तो आप हमारे संपर्क नंबर पर संपर्क कर सकते हैं ताकि हम आपका संपर्क इनसे करा सकें। तो हमारा संपर्क नंबर है 7389059742। एक बार फिर से सुन लीजिए, 7389059742। तो अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो हमारे वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारे आने वाली वीडियो की अपडेट्स आपको मिलती रहे। तो हमसे संपर्क करने का समय है सुबह 10 बजे से शाम के 5 बजे तक। तो जल्द से जल्द हमसे संपर्क करें और हमारी आने वाली वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद।